हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में और उसको जो है हम उसका क्या सोल्यूशन है वो भी देखेंगे। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं ड्राई एयर के बारे में, जिससे क्या है कि बहुत सारी दिक्कतें आती है। और इंडिया के अंदर आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा कि जो एयर कंडीशन जो है उसमें रहना नहीं चाहते, अपने घर में एयर कंडीशन नहीं लगवाना चाहते, या तो एयर कंडीशन बार बार बंद कर देते हैं। तो उससे क्या होता है कि एक तो एयर कंडीशन या तो ठंडी के कारण जो है हवा जो है सूखी हो जाती है, स्किन ड्राई होने का इशू आता है, आंखें जलने लगती है, सिर भारी हो जाता है और आपको जो है छींकें आने लगती है, नाक जो है बहने लगता है। बहुत सारे इश्यूज़ जो है एयर ड्राइनेस से होते हैं। तो उसका एक जो है सॉल्यूशन यही है कि आप चाहे तो गर्मियों के मौसम में ज़रूर से एसी लगाएं, बट साथ ही साथ जो है आप ह्यूमिडिफायर जो आता है वो भी लगा दें। जिससे क्या होगा कि जो बैलेंस है ड्राइनेस का ऑटोमेटिक जो है मेंटेन हो जाएगा। तो ये एक्चुअल में अभी इंडिया के अंदर थोड़ी सी लग्जरी है और महंगा भी है, बट फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर जो है जहाँ पे ये लोग ठंडी और गर्मी जो है उसको मतलब इलेक्ट्रॉनिकली जो है मेंटेन करते हैं। मतलब सभी चीज़ें जो है उसमें कार होती है, उसमें हीटर और जो है एसी जो है दोनों चीज़ें वो चलाते हैं घर में, मॉल में, सभी जगह। तो वो लोग जो है सभी जगह ह्यूमिडिफायर भी यूज़ करते हैं जहाँ पर भी ड्राई एयर का जो है इश्यू है। बट इंडिया में भी ये थोड़ा सा लग्जरी है, सभी जगह इसको यूज़ नहीं किया जाता है। और यहाँ पे जो है आप इंटरनेट पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे जो है ह्यूमिडिफायर अवेलेबल है और बहुत सारे अलग अलग ब्रांड के जो है ह्यूमिडिफायर आते हैं अमेज़ोन पे, फिर आते हैं फ्लिपकार्ट पे भी। तो यहाँ पे जो है मैंने 2-3 जो है फ़िल्टर आउट करके रखे हैं, आप देख सकते हैं उसके अलग अलग कवरेज एरिया के हिसाब से होता है ये। तो ये एक है हनीवेल कंपनी का, ये भी काफ़ी सक्सेसफुल और काफ़ी जो है सही वाला मॉडल आता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैसे जो है एयर जो है ऐड करता है। इस तरीके से जो है एक्स्ट्रा जो मॉइस्चर है वो हवा में ऐड कर देता है। तो इसको आप ज़रूर से ट्राई करें और आप चाहें तो इसको लोकल स्टोर में जाके एक बार इसका डेमो देखें और उसके बाद भी जो है प्राइस कंपेयर करके ऑनलाइन या तो लोकल स्टोर से परचेज़ करें। उसके अलावा फ़िलिप्स का भी एक आता है थोड़ा लो बजट में, तो इसको भी जो है आप कंसिडर कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। अभी ये यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, एक बार इसका ऑनलाइन प्राइस देख लेते हैं कहीं पे लिखा हो तो। स्नैपडील पे है ये भी, देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे भी ये बिक चुका है। तो ये मॉडल जो है शायद बंद हो गया होगा, तो इसका एडवांस मॉडल भी शायद कोई आता होगा। ओके, ये थोड़ा सा बड़ा वाला है। तो इसको ये दो जो मॉडल है इसको आप कंसिडर कर सकते हैं लोकल स्टोर पे जाके, लोकल स्टोर में शायद मिल जाएगा आपको ये। तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप ज़रूर से यूज़ करें। अभी वैसे भी सर्दियों का मौसम जो है शुरू हो गया है, तो सर्दियों के मौसम में भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपकी स्किन जो है ड्राई नहीं होगी। तो आपको एक्स्ट्रा मॉइस्चर जो है मॉइस्चराइज़र आपके बॉडी पे नहीं लगाना पड़ेगा, आपके घर के अंदर एटलीस्ट। तो इसको आप ज़रूर से ट्राई करें और आपके एक्सपीरियंसेस जो है कमेंट में शेयर करें। आपको एयर ड्राइनेस से कोई इश्यूज़ आते हैं तो वो भी आप हमारे साथ शेयर करें कि आपको क्या क्या दिक्कतें आती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू, गुड बाय।